अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखो भाई लोग, किसान लोग किस तरह से मेहनत करते हैं। चीकड़ में जाते हैं तो हमें अनाज मिलता है और आखिर में ये भूखे रह जाते हैं किसान। आइए मैं आपको करीब से दिखाता हूँ किसान लोग किस तरह से मेहनत करते हैं। आजकल नया टेक्नोलॉजी निकला है, ट्रैक्टर से ये लोग जो है काम करते हैं।